सूर्य की पहली किरण के साथ जिसने बोया प्रगति का बीज, जिसकी मेहनत से बना देश समृद्ध। अब वक्त है उन्हें सराहने का, उनकी कामयाबी का जश्न मनाने का। 3 लाख किसान, 780 जिले, 3 लाख गांव, एक भारत देश। ऐसे किसान भाइयों के जज्बे को और उनकी सफलता का हम सम्मान करें। पेश है मिलियनेयर फार्मर ऑफ इंडिया, स्पॉन्सर्ड बाय महिंद्रा ट्रैक्टर्स।